चला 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 चला। और कुछ नहीं हुआ तो यही बिजनेस खोलेंगे। साले आइए अहमदाबाद जा रहे थे फाइनेंस के लिए। वो महामारी मार्केटिंग खोल गया। वो देखा क्या हमें ना फॉरवर्ड हो जाएगा। चलो ठीक है, चलो बच्चों ठीक है। भाई यहाँ तो बिना फॉरवर्ड के भी आगे जा रहे हैं। जब चलाने के कंपनी लगा देंगे भैया आपकी। ओ भाई ओ भाई, मेरे को तो मजा आ रही है। क्यों लड़कों मजा आ रहा है ना? हाँ लड़कों तो बोले ही